मैं तुम्हारी भक्ति से प्रसन्न हूँ और मैं तुम्हें एक नहीं 2 वरदान देती हूँ। तुम्हारे यहाँ 2 संतान होंगी। बोले सच्चे दरबार की। सुबह उठकर राजा ने अपनी रानी से सत्य के बारे में जिक्र किया। कहा कि रानी मुझे दर्शन दे गई माँ, मुझे दर्शन दे गई माँ, कल रात सोते सोते, कल रात सोते सोते, फिर बीती रात सारी, फिर बीती रात सारी, माँ से बात होते होते, हम से बात होते होते। राजा ने कहा रानी रात मैंने माँ को सपने में देखा है। माँ ने मुझे वरदान दिया है हमारे यहाँ एक नहीं 2 संतान होंगे। बोले सच्चे दरबार की। 1 साल के बाद रानी ने सुंदर सी कन्या को जन्म दिया। पूरे राज्य में खुशियां मनाई, मिठाइयां बंटवाई। राजा ने पंडित जी को बुलवाया। पंडित जी ने आकर कन्या को देखा। राजा ने कहा पंडित जी जल्दी से इस कन्या का नामकरण कीजिए, ये मेरी आंखों का तारा है। बोले सच्चे दरबार की। पंडित जी ने कहा राजन ये कन्या आपकी आंखों का तारा नहीं, पूरे नगरवासियों की आंखों का तारा है और इसीलिए इस कन्या का नाम आज से तारा है। सच्चे दरबार की। 2 साल के बाद रानी ने दूसरी कन्या को जन्म दिया। पहली कन्या के मुकाबले दूसरी कन्या का रंग सांवला था और उसके मुख पर तुरंत राजा को बुलवाया। राजा भी कन्या को देखकर हैरान रह गए। पंडित जी को बुलवाया। पंडित जी ने आकर कन्या को देखा। कन्या के जन्म कुंडली देखी, चक्कर काट रही। पंडित जी ने कहा राजन जितनी जल्दी हो सके इस कन्या को अपने राज्य से कहीं दूर भेज दो। यदि ये कन्या आपके राज्य में रही तो आपका राज्य नष्ट हो जाएगा। राजा ने कहा पंडित जी बड़ी कन्या के मुकाबले छोटी कन्या का रंग सांवला और भाग्य भी अलग, ऐसा क्यों? पंडित जी ने कहा जो बड़ी कन्या है उसका नाम तारा है, जो छोटी कन्या आपके नगर में आई है, आपके घर में आई है, इसका नाम है रुक्मन। दोनों सगी बहनें हैं, शाप के कारण आपके नगर में आई है। आओ हम तुम्हें दोनों बहनों के पिछले जन्मों की कुछ कथा बताते हैं। एक जन्म में दोनों बहनें इंद्र के दरबार में नृत्य किया करती थी। बड़ी का नाम छगन, छोटी का मगन। एक रोज वहां पर एक ऋषि आ गए। सभी देवता अपना स्थान छोड़कर खड़े हो गए, मगर ये दोनों बहनें नृत्य करने में इतना मगन थी इनको मालूम नहीं रहा वहां पर कौन आ गया। ऋषि ने इनको शाप दिया कि जाओ मृत्यु लोक में जाओ और वहां पर जाकर अपना जीवन व्यतीत करो। बोले सच्चे दरबार की। मृत्यु लोक में जाने के बाद छोटी बहन ने कपिला गाय के रूप में जन्म लिया। जंगल में चरती फिर रही थी, प्यास के कारण व्याकुल थी। एक ऋषि तपस्या में बैठे हुए थे, बराबर में जल का भरा हुआ कमंडल रखा हुआ था। जैसे ही कपिला गाय ने कमंडल को मुंह लगाया कमंडल गिर गया। ऋषि की तपस्या भंग हो गई। ऋषि ने क्रोध में आकर बराबर से रखा हुआ चिमटा उठाया और इस कपिला गाय को मार दिया। ये वहीं पर समाप्त हो गई। बोली सच्चे दरबार की। फिर दोनों बहनों ने एक राजा के घर जन्म लिया। दोनों बहनों ने एक राजा के घर जन्म लिया। बड़ी का नाम तारा, छोटी का रुक्मन। दोनों बहनें माँ भगवती की बहुत अच्छी पुजारी थी और दोनों बहनें धीरे धीरे बड़ी होने लगी। बोले सच्चे दरबार की। एक रोज दोनों बहनों ने एकादशी का व्रत रखा। बड़ी बहन तारा ने कहा छोटी बहन रुक्मन के बाजार चली जाओ, आज दोनों ने व्रत रखा है, फल आहार लेकर आओ, व्रत खोलना है। छोटी बहन बाजार गई। बाजार में जाकर देखा एक दुकान पर लाल रंग की वस्तु के पकोड़े बन रहे थे। मन ललचा गया, वहीं से पकोड़े लिए और खा लिए। वो नहीं जानती थी वो किस चीज के पकोड़े हैं। बड़ी बहन के लिए फल लिए, घर पर आ गई। बड़ी बहन को फल दिए। बड़ी बहन तारा ने कहा छोटी बहन रुक्मन के तुम्हारे हिस्से के फल कहाँ है? छोटी बहन कहने लगी कि बाजार के अंदर एक दुकान पर लाल रंग की वस्तु के पकोड़े बन रहे थे, मन ललचा गया, वहीं से लिए और खा लिए। मैंने अपना व्रत वहीं पर खोल दिया। बोले सच्चे दरबार की। तारा समझ गई वो किस चीज के पकोड़े थे। वो मांस मछली के पकोड़े थे जो तलकर सजाए हुए थे। बड़ी बहन तारा ने कहा तूने नीचों का कर्म किया है, तूने मांस के पकोड़े खाकर अपना ईमान धर्म भ्रष्ट किया है। जा मैं तुझे शाप देती हूँ, छिपकली की जूनी में जाएगी और कीड़े मकोड़े मांस खाती फिरेगी। छोटी बहन रोने लगी, गिड़गिड़ाने लगी, बहन मैं तेरी छोटी बहन हूँ, मुझे शाप मत दे। बड़ी बहन तारा ने कहा तूने नीचों का कर्म किया है। छोटी बहन ने बड़ी बहन के पैर पकड़ लिए और रो रो कर कहने लगी मेरी बहन तारा ये क्या हो गया, आने जाने में व्रत भंग हो गया। जब छोटी बहन इतना रोने लगी,
गिड़गिड़ाने लगी। बड़ी बहन को दया आ गई, कहा यदि तूने छिपकली वाला जीवन किसी अच्छे कार्य में लगाया तो तुझे फिर से मनुष्य योनि मिल जाएगी। बोले सच्चे दरबार की, अच्छे दरबार की। छिपकली की योनि में जाने के बाद छोटी बहन रुक्मन अपनी मुक्ति का मार्ग ढूंढ रही है। एक नगर में राजा पांडवों ने एक मंदिर बनवाया। उस मंदिर के अंदर माँ भगवती की मूर्ति स्थापित की, एक विशाल यज्ञ रचाया, एक भंडारा कराया, सभी को न्योता दिया, सभी ऋषि मुनियों को भी न्योता दिया। एक ऋषि हुए हैं दुर्वासा ऋषि, किसी कारणवश उनके पास न्योता नहीं पहुंचा, निमंत्रण पत्र नहीं पहुंचा। मैं क्रोध में आ गए, अपने आप से बातें करने लगे कि विघन डालूंगा। जंगल में पहुंच गए, जंगल में जाकर अपना रूप एक पक्षी का बनाया, एक चील का बनाया और अपने पंजों में एक मरा हुआ सांप दबाकर चल पड़े भंडारे की ओर। जाकर देखा भंडारे के अंदर चारों तरफ कोई नहीं था। एक कढ़ाई के अंदर खीर का प्रसाद बन रहा था। चुपके से जहरीला सांप खीर के कढ़ाई में डाल दिया। बोले सच्चे दरबार की। सांप का गिरना खीर के अंदर किसी ने नहीं देखा। किसने देखा? छिपकली ने। आज सभी ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं। छिपकली ने देखा। छिपकली सोचने लगी बताओ तो कैसे, इस प्रसाद के अंदर जहर है, जो भी इसको खाएगा काल के मुंह में जाएगा। उधर यज्ञ पूरा हो गया, राजा ने कहा कि जाओ भंडारा शुरू करो। जैसे ही भंडार से खीर की कढ़ाई के पास पहुंचे, छिपकली ने दीवार पर इधर उधर रेंगना शुरू कर दिया। एक भंडार जी का ध्यान छिपकली की ओर गया, कहने लगा अरे कोई छिपकली को भगाओ, कहीं ये प्रसाद में नहीं गिर जाए। सभी का ध्यान छिपकली की ओर। छिपकली ने सोचा यही मौका है। छिपकली ने तुरंत गरम गरम खीर के अंदर छलांग लगा दी। बोले सच्चे दरबार की। गरम गरम खीर के अंदर छिपकली गिर गई, तड़प तड़प कर मर गई। भंडारची देखकर हैरान रह गए, आपस में बातें करने लगे अरे अनर्थ हो गया, ये छिपकली प्रसाद के अंदर गिर गई। ये प्रसाद झूठा होने के साथ साथ जहरीला भी हो गया। भंडारजी ने राजा से जाकर कहा कि राजन प्रसाद के अंदर एक छिपकली गिर गई। राजा ने कढ़ाई के पास आकर देखा, छिपकली को देखकर छिपकली को बुरा भला कहा, नीच छिपकली, तूने प्रसाद खंडित किया है, तू नीच है और नीच ही रहेगी। छिपकली को शाप दे दिया। भंडार से कहा कि जाओ इस खीर के कढ़ाई को लेकर जंगल में पहुंच जाओ। जंगल में जाकर एक गड्ढा खोदकर इस खीर को उस गड्ढे में डाल देना, ऊपर से मिट्टी डाल देना ताकि कोई जानवर ना खा सके और किसी इंसान का इसके ऊपर पैर ना आ सके। ये प्रसाद है। बोले सच्चे दरबार की। भंडारसी खीर के कढ़ाई को लेकर जंगल में पहुंचे। जंगल में जाकर एक गड्ढा खोदकर जैसे ही खीर को डालने लगे, नीचे से मरे हुए सांप का पंजर देखकर हैरान रह जाते हैं। पूरी कहानी समझ में आ जाती है। आपस में बातें करते हैं, अरे इस छिपकली ने तो हमारी जान बचाई है। यदि आज ये छिपकली हमारी आंखों के सामने ना गिरती तो हमें क्या मालूम था इसके अंदर से पहले से जहरीला सांप पड़ा हुआ है। भंडार जी राजा के पास पहुंचे, राजन आपने छिपकली को बुरा भला कहा, आपने छिपकली को शाप दिया, उस निर्मोही छिपकली ने हमारी जान बचाई है। प्रसाद के अंदर पहले से एक जहरीला सांप पड़ा हुआ था। राजा सोच में पड़ गए, छिपकली के लिए फरियाद करने लगे। माँ के मंदिर में पहुंच गए। मंदिर में जाकर माँ से प्रार्थना की। माँ से कहा माँ मैंने जितना भी यश कमाया है इस निर्मोही छिपकली को लग जाए, मेरा शाप झूठा पड़ जाए। माँ के भवन से आकाशवाणी हुई। माँ के भवन से आवाज आई कि राजन अभी अभी आप यज्ञ पूरा करके उठे हो और आपने इस छिपकली को शाप दिया है, आपका शाप लग चुका है। अगर आप प्रायश्चित कर रहे हैं इसको एक वरदान मिल सकता है। इसका जन्म ऊंचे घराने में होगा मगर पालन पोषण नीचों के यहाँ होगा। बोले सच्चे दरबार की। उठा दीजिए, मुझे मना करा गया। टुकड़े को पंडित जी का उपाय हम बताते हैं। एक लकड़ी का बक्सा बनवाओ, उसे हीरे जवाहरात से जड़ दो, मखमल का गद्दा बिछाओ, कन्या को उसमें लिटाओ, पानी में बहा दो। जहां पर इसका भाग्य होगा पहुंच जाएगी राजन, ये जिंदा रहेगी। इसका पालन पोषण कहीं और होना है। बोले सच्चे दरबार की। हीरे जवाहरात से जड़ दिया, मखमल का गद्दा बिछाया, कन्या को उसमें लिटाया, पानी में बहा दिया। बक्सा बहता हुआ जा रहा है। एक नगर से दूसरे नगर से होता हुआ कई नगर पार कर चुका। एक नगर में जाकर किनारे पर अटक गया। सुबह का वक्त, भोर का वक्त, पंडित जी स्नान करने के लिए आए। दूर से देखा आज तो किनारे पर जगमग जगमग हो रही है। पास जाकर देखा बक्सा है, ऊपर सोना चांदी हीरे जवाहरात जड़े हुए हैं, अंदर न जाने क्या होगा। पंडित जी ने बक्सा पकड़ने का प्रयास किया, बक्सा उनसे दूर जाने लगा।
पंडित जी आगे बढ़े, बक्सा पकड़ने लगे, बक्सा और दूर जाने लगा। पंडित जी पानी करने नहीं गए, क्योंकि पंडित जी को तैरना नहीं आता था और पानी का बहाव भी तेज था और लालच बुरी बला है। दूसरे किनारे पर एक भील, जिसका काम था मछली पकड़ना और बेचना, अपना जाल डाले हुए था। पंडित जी ने भील को आवाज लगा, ए भील भैया तेरे किधर आना। भील ने सोचा, और दिन तो पंडित जी कहा करते थे हमसे दूर, यदि तुम्हारी परछाई हमारे ऊपर पड़ गई तो हमें स्नान करना पड़ेगा। आज पंडित जी बुला रहे हैं, क्या बात है। भील पंडित जी के पास पहुंचा, पंडित जी प्रणाम। पंडित जी ने कहा, देखो भील, पानी के अंदर बक्सा बहता हुआ जा रहा है, उसे निकाल कर लाओ, जो कुछ होगा आधा आधा बांट लेंगे। बोले सच्चे दरबार की। भील ने छलांग लगाई, बक्सा पकड़कर बाहर ले आए। जैसे ही बक्से को खोला, बक्से के अंदर सांवले रंग की कन्या अपने पैर का अंगूठा पकड़कर चूस रही है। भील ने देखा बक्से के अंदर कन्या है। पंडित जी ने देखा बक्से के अंदर कन्या है। पंडित जी कहने लगे, देखो भील, बक्सा पहले मैंने देखा है, इसलिए पहली मांग मेरी है। भील ने कहा, पंडित जी पहली मांग आपकी है, मगर ये कन्या मेरी झोली में डाल दीजिए। पंडित जी कहने लगे, कितना अभागा है, महंगाई के जमाने में कन्या को मांग रहा है। भील ने कहा, पंडित जी मेरे यहाँ कोई संतान नहीं है, और जिसके यहाँ कोई संतान नहीं होती वही जानता है औलाद का दर्द क्या होता है। पंडित जी ने कहा, ठीक है, इस कन्या को ले जा, ये हीरे जवाहरात भी ले जा, किसी अच्छे घराने की मालूम पड़ती है, तुझ पर ये कन्या बोझ नहीं बनेगी। बोले सच्चे दरबार की। क्योंकि कन्या अपने भाग्य का लेकर खुद आती है, अपने माँ बाप को अपने भाग्य का ही खिलाती है। भील कन्या को लेकर घर पर आ गया। जैसे भील की पत्नी ने देखा, कहने लगी, किसका बच्चा उठाकर लाए हो, किसकी को सुनी करके आए हो। भील ने पूरी कहानी बताई, किस तरह से कन्या बक्से से यहाँ तक आई। भील और भील की पत्नी कन्या को पाकर खुश हो गए। बोले सच्चे दरबार की। अच्छे दरबार की। आजकल तो अगर किसी की एक लड़की हो जा, हाथों की दवा टाइट हो जा। हाँ, और हमारे यहाँ तो लड़की का जन्मदिन की शुरुआत की थी, 9 साल की होगी गुड़िया, है ना। अच्छे दरबार की। नाम रखने लगे, कोई नाम सुझाई नहीं दिया। फिर आपस में बातें करने लगे। जब पूरे गांव में शोर मच गया, पूरे गांव में रुक्का पड़ गया, इस कन्या का नाम रुक्को रख दो। क्या रख दो? हाँ, रुक्को। पहले इसी नाम हुआ करते थे, रुक्को, पुल्लो, पुद्धो, है ना। सच्चे दरबार की। आजकल तो 1.5 अक्षर का नाम है, रिंकी, चिंकी, पिंकी। कन्या का नाम रुक्को रखा। रुक्को धीरे धीरे बड़ी होने लगी और इतनी बड़ी हो गई कि विवाह के योग्य हो गई। जब कन्या विवाह के योग्य हो जाती है तो सबसे ज्यादा चिंता किसको रहती है? माँ बाप तो होते ही है, माँ को चिंता रहती है सबसे ज्यादा। भील की पत्नी कहने लगी, कोई अच्छा सा लड़का देखकर कन्या के हाथ पीली कर दो। भील लड़का देखने के लिए निकल पड़े। एक नगर में गए, लड़का समझ में नहीं आया। दूसरे नगर में गए, वहां पर बात नहीं बनी। भील निराश होकर वापस आ रहे थे। रास्ते में भील के एक मित्र मिले। मित्र ने कहा, कहो क्या हाल है, कहां से आ रहे हो? भील ने कहा, कन्या के लिए लड़का देखने के लिए गया था, कहीं पर बात नहीं बनी। मित्र कहने लगा, लड़का मैं बताता हूँ, हिमाचल प्रदेश, हरिपुर हजारा, जिला कांगड़ा, भीलों की बस्ती में चले जाओ, तुम्हें लड़का मिल जाएगा। बोले सच्चे दरबार की। भील उसी नगर में चले गए। लड़का सुंदर था, काम अच्छा था। रुक्को की शादी तय हो गई। यहाँ तक कि रुक्को के घर भील की बारात आ गई। बोले सच्चे दरबार की। बारात आई, बारात ने नाश्ता किया, खाना हुआ, सेवन हुई, जयमाला हुई, फेरे हुए, फिर विदा। रुक्को विदा हो रही है, अपनी माँ से मिल रही है, अपने पिता से मिल रही है, रो रही है, बाबुल मैं नहीं जाऊंगी। जो चावल पीछे को डालती जाती है, ऐ बाबुल तेरा घर आंगन हमेशा खुशियों से भरा रहे। बोले सच्चे दरबार की। और जाते जाते रुक्को रो रो कर एक ही बात कह रही है, इतनी जल्दी है क्या, रोक ले मुझे को माँ, मेरा बचपन तो जाने दे, अब लगा ले गले आंचल के तले, कुछ दिन तो बिताने दे मेरी माँ, कुछ दिन तो बिताने दे। किसकी बाहों में झूलूंगी झूला, कौन लोरी सुनाया करेगी, कौन लोरी सुनाया करेगी। रूठ जाती हूँ हर बातों पे मैं, कौन मुझको मनाया करेगी।
कौन मुझको मनाया करेगी, धन पर आया सही, रीति क्यों है यही, क्यों न बेटों को जाने दे, अब लगा ले गले आंचल के तले, कुछ दिन तो बिताने दे, मेरी माँ कुछ दिन तो बिताने दे। सच्चे दरबार की रुक को इस तरह विलाप करते करते अपने ससुराल चली गई। बोले सच्चे दरबार की। आजकल तो अगर किसी मेरी बेटी या बहन की शादी हो, इनकी सास की सेवा की, अपने ससुर की सेवा की, अपने पति की सेवा की, और बहू का फर्ज भी यही होता है अपने सास ससुर की सेवा करना, अपने पति की सेवा करना। बोले सच्चे दरबार की। कुछ रोज के बाद रुक्को के ससुर भगवान को प्यारे हो जाते हैं। रुक्को की सास कहने लगी, बेटी न जाने कल क्या वक्त है, जहां पर मैं नगर के अंदर सफाई का कार्य करने जाती हूँ, महलों के अंदर, तुझे सभी स्थान दिखाकर आती हूँ। रुक्को की सास रुक्को को लेकर पूरे नगर में घुमाकर घर पर आ गई। बोले सच्चे दरबार की। रुक्को का काम था महलों के अंदर सफाई करना। और किस चीज की सफाई करना? माँ का मंदिर था, एक बड़ा सुंदर मंदिर था तारा के महलों में, और वहां सफाई किया करती थी। सफाई किस चीज से किया करती थी पता है आपको? बड़े बड़े बाल थे उसके, यहाँ तक के, उससे झाड़ू लगाया करती थी माँ के भवन में। तभी तो तारा रानी कथा हर जागरण में होती है कलयुग के अंदर, तभी तो आज भी नाम गाया जाता है रुक्को का। सच्ची भगत थी वह। दोनों की दोनों बहनें तारा और रुक्मा सच्ची भगत थी। बड़े बड़े बाल थे, बालों से सकेरा करती थी माँ के भवन में। सच्चे दरबार की। रुक्को की सास रुक्को को लेकर पूरे नगर में घुमाकर घर पर आ गई। अच्छे दरबार की। देवी मैया की। लाडले भवन की। एक हफ्ता बीता होगा, 10 दिन बीते होंगे। रुक्को की सास हाथ थारा बोला मुर्गी कटी रहा। सास भी कभी बहू थी। ऐसा कर लो काम को जो रोटी मिल जाए शाम को। सख्त बीमार होगी, सख्त। हाँ, चलना फिरना बस कर ही रहा उसके। और आजकल की बिटिया तो सोचती भी यही है। हाँ, आजकल की बिटिया तो सोचती भी यही है, ससुराल में जाकर या तो सास चंगी होवे वरना दीवार पर। रुक्को की सास बीमार पड़ गई। रुक्को ने अपनी सास की इतनी सेवा की, अगर उसकी सगी बेटी भी होती वो भी इतनी सेवा नहीं करती जो उसने एक बहू होकर अपनी सास की सेवा की। और जब कोई बहू सास की सेवा करेगी तो सास क्या कहेगी? आशीर्वाद देगी, बेटी दूध नहाओ, पोतो बोलो, चप्पी का गुच्छा, आज सब घर बार तेरा, मुझे क्या चाहिए दो पहुंच जाते हैं। मैंने ऐसी जय बुलवाई, मैंने कहा मुरली वाले हनुमान के सब ने बोल दिया, मगर देखे हैं मुरली वाले हनुमान, एक इतना बड़ा लड्डू खड़ा हो गया। कहना अंकल जी मन ना देखे, मगर बैठ जा, मैं तो झूठो ही बकरा। कहना नहीं तो मैं भी दिखाऊंगा, मगर वो ये तो हरियाणा का डेटा तो दिखा के छोड़ने को उस बच्चे को भगा दिया। मगर बैठ जा। रहे हैं सामने आग जला रखी है। रुक्को दरवाजे पर बैठ जाती है। महलों के अंदर रानी तारा भक्तों के साथ मिलकर माँ का कीर्तन कर रही थी, और रानी तारा माँ को मीठे मीठे भजन सुनाया करती थी, और मीठे मीठे भजन सुना रही थी। बोले सच्चे दरबार की। तेरे कारण तेरे कारण तेरे कारण तेरे कारण तेरे कारण। तो पहले वादा कर, कहीं तू बाद में नाट तो नहीं जाएगी, मुकर तो नहीं जाएगी। माँ कहने लगी तू मेरी कैसी भगत है, ये पूरा संसार मेरा गुलाम है, मेरे कन की उंगली पर नाचता है, तू मुझे वस्तुओं में बांध रही है। रानी तारा कहने लगी माँ अगर तुझे देना है तो पहले वादा कर, वरना तू अपने घर राजी, मैं अपने घर राजी, काम मेरा हो ही गया। दर्शन की विलासा मन में थी माँ, पूरी हो गई। माँ ने सोचा ऐसे नहीं मानेगी तारा। माँ ने कहा ठीक है तारा, वादा करती हूँ, मांग क्या मांगना है। तारा ने सबसे पहले माँ के लिए आसन लगाया, लाल रंग का आसन बिछाया माँ के लिए। ये लाल कपड़ा इसीलिए मंगाते हैं, माँ का आसन होता है लाल रंग का। माँ को बैठाकर रानी तारा ने माँ से क्या मांगा, आपको भी वही मांगना है, ठीक है। आधे तो सोच रहे कभी तारा ने जहर मांग लिया हो, अब तुम यहाँ फंस गए हो बिट्टू और यहाँ। रानी तारा ने माँ को बैठाकर
रानी तारा ने माँ को बैठाकर माँ से क्या मांगा? देना हो तो दीजिए, अगर तूने मुझे एक बेटा दिया तो मैं तेरा जागरण करवाऊंगी, अगर मुझसे जागरण भी ना हो सका तो मैं तेरा कीर्तन जरूर करवाऊंगी। माँ महारानी के चरणों में रुको, माँ से अरदास लगाकर माँ से कह रही है, हो पूजू कजी काम लोकड़ा मनाओ, मैया जी मैनू लाल बख्श दो। अरदास लगाई थी, मन्नत मांगी थी, मनोकामना पूरी हो गई, मगर माँ का कीर्तन या माँ का जागरण कराना भूल गई। बेटा 1 साल का हो गया, रुक्को को याद नहीं आया। बेटा 2 साल का हो गया, रुक्को को तब भी याद नहीं आया। यहाँ तक कि बेटा 5 साल का हो गया। माँ ने सोचा रुक्को को याद दिलाना चाहिए। माँ ने तुरंत अपनी योगिनियों को आदेश दिया, लंगरवीर से कहा कि जाओ रुक्को को याद दिला कराओ। लंगरवीर कौन? हनुमान जी, बालाजी महाराज। बोले बालाजी महाराज की चलो दर्शन को मेहंदीपुर चलिए, जहाँ बाला। माँ की योगिनियां घूम कर चली आई। बोले सच्चे दरबार की। रुक्को का बेटा उसी दिन से बीमार पड़ गया। रुक्को ने अपने बेटे को डॉक्टरों को दिखाया, वैद्यों को दिखाया, हकीमों को दिखाया, कोई आराम नहीं हुआ। बेटे के मुख पर छोटी छोटी फुंसियां निकल गई। एक रोज रुक्को के बेटे ने आंखें बंद कर दी। रुक्को रोने लगी, मेरे बेटे को क्या हो गया, ये मेरे बेटे को क्या हो गया? किसी बुजुर्ग महिला ने बताया, रुक्को तेरे बेटे के तो माता निकल आई है, क्या तूने कोई मन्नत मांगी थी? रुक्को को फिर भी याद नहीं है। बोले सच्चे दरबार की। कौन सी माता निकल आई? सुबह के वक्त पूजते हैं, भोर के वक्त पूजते हैं, कूड़े बनाकर पूजते हैं, शीतला माता की। अच्छे दरबार की। रुक्को को फिर भी याद नहीं आया। रुक्को ने अपने बेटे को गोद में उठाया, दौड़ पड़ी महलों की ओर। महलों में जाकर रानी तारा से कहा, रानी जी ये देखिए मेरे बेटे को क्या हो गया। रानी तारा ने कहा, रुक्को तेरे यहाँ बेटा हुआ है, फिर तो तूने माँ का कीर्तन या माँ का जागरण भी करा दिया होगा। कीर्तन जागरण का नाम सुनते ही रुक्को को याद आ गया। कहने लगी, रानी जी मुझसे गलती हो गई, मुझसे भूल हो गई। रानी तारा कहने लगी, रुक्को गलती तुझसे हुई है और भूल भी तुझसे हुई है, ये तो माँ की लीला है, अब तो माँ ही जाने। अपने बेटे को गोद में उठा और माँ के मंदिर में ले जा। रुक्को ने अपने बेटे को गोद में उठाया, दौड़ पड़ी मंदिर की ओर। मंदिर में जाकर महारानी के चरणों में अपने बेटे को लिटा दिया। माँ से रो रो कर फरियाद कर रही है। माँ से कह रही है, माँ तूने मुझे एक बेटा दिया, वो भी मुझसे छीन लिया। महारानी के चरणों में रुक्को अपने बेटे को लिटाकर माँ से रो रो कर कह रही है, दिया ना बुझा मेरे घर का, मेरी तकदीर। यहाँ पर क्यों पड़ी है? रुक्को को होश आता है, होश में आते कहते, पंडित जी ये माँ नहीं पत्थर की मूर्ति है, इसने मुझे एक बेटा दिया, वो भी मुझसे छीन लिया। पंडित जी ने घूम कर देखा, रुक्को तू पागल हो गई, वो देख तेरा बेटा महारानी के चरणों में खेल रहा है। रुक्को ने दौड़कर अपने बेटे को गोद में उठाया और सीने से लगा लिया। बोले सच्चे दरबार की। अच्छे दरबार की। माँ भगवती दया दान देती है, माँ भगवती दया दान। तो भीलों की बस्ती में रहती है, तेरा खान पान अशुद्ध है, तेरे यहाँ माँ का कीर्तन नहीं होगा। 5.25 रुपए यही मंदिर में दे जा, तेरे नाम की जोत बत्ती यहीं पर कर देंगे। रुक्को कहने लगी, पंडित जी मैंने माँ के चरणों में अरदास लगाई थी, मन्नत मांगी थी, मेरी मनोकामना पूरी हो चुकी है, मुझे अपने घरांगने में माँ का कीर्तन कराना है। पंडित जी कहने लगे, अगर तुझे अपने घरांगने में माँ का कीर्तन कराना है तो हमारी मंडली की जो प्रधान है वो है रानी तारा। रानी तारा को डल देकर आ, अगर रानी तारा ने डल स्वीकार कर लिए तो तेरे यहाँ माँ का कीर्तन हो जाएगा। बोले सच्चे दरबार की। रुक्को कहने लगी, डल ये क्या होते हैं? पंडित जी ने कहा, हम बताते हैं। एक लाल रंग का कपड़ा ले, उसके अंदर 1.25 मुट्ठी चावल हल्दी से रंग कर, कुछ दक्षिणा रखकर, कुछ दूब रखकर बांधकर रानी तारा को देकर आ, ये होते हैं डल, असली निमंत्रण। बोले सच्चे दरबार की। रुक्को ने डल तैयार की, डल लेकर महलों में पहुंच गई। महलों में जाकर रानी तारा से कहा, जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी। रानी तारा से कहा, रानी जी आपको मेरे घर पर माँ का कीर्तन करना है और ये रहे डल। रानी तारा ने डल हाथों में ली, आंखें बंद की, माँ का ध्यान लगाया, आंखें खोलकर कहा, रुक्को मंगलवार के रोज तेरे घर पर माँ का कीर्तन होगा, सभी भक्त आएंगे, मैं भी आऊंगी। बोले सच्चे दरबार की। रुक्को डल लेकर अपने घर चली गई। महलों में एक नहीं रहता था जिसका नाम था सैन। रुक्को और रानी तारा की बातें सुन लेता है
अगले रोज राजा से चुगली कर देता, कहता है कि राजन, एक बार की बात है, मैं आपकी दाढ़ी बना रहा था, मैं आपकी सेब बना रहा था, मेरे कन की उंगली साबुन के साथ, पानी के साथ आपके मुंह में लगी थी। राजन, उस रोज आपने मुझे थप्पड़ मारा था, आपने कहा था कि सैन, तूने साबुन का पानी कन की उंगली मेरे मुंह में लगा दी, मेरा ईमान धर्म भ्रष्ट कर दिया। राजन, उस रोज पानी भी आपका था, साबुन भी आपका और तौलिया भी आपका। और मंगलवार के रोज आपकी रानी भीलों की बस्ती में जाएगी, माँ का प्रसाद खाएगी, तब आपका ईमान धर्म कहाँ जाएगा राजन? राजा ने कहा, यदि तुम्हारी बातें सत्य है तो तुम्हें इनाम दिया जाएगा। बोले सच्चे दरबार की। मंगलवार का रोज आ गया, राजा को चिंता होने लगी। राजा जानते थे रानी तारा माँ की सच्ची पुजारन है, माँ के कीर्तन में जरूर जाएगी। सैन ने इसे कहा कि सैन, कोई उपाय बताओ जिससे रानी तारा महलों से निकलकर भीलों की बस्ती में न जा सके। सैन ने कहा, राजन हाथ आगे कीजिए। राजा ने हाथ आगे किया, सैन ने कन की उंगली पर उस तरह मार दिया। बोले सच्चे दरबार की। उस तरह लगते ही राजा को क्रोध आ गया। राजा ने चिल्लाकर कहा, सैन, ये तूने क्या किया? सैन ने कहा, राजन, आपकी उंगली में चीरा लगाया है, अब इसमें नमक भरकर पट्टी बांधूंगा, आपको दर्द होगा। जब आपको दर्द होगा आपको नींद नहीं आएगी, और जब आपको नींद नहीं आएगी आपकी रानी भीलों की बस्ती में नहीं जाएगी। बोले सच्चे दरबार की। अच्छे दरबार की। क्यों डर गए? सो रहे होंगे तभी तो डर गए। अच्छे दरबार की। अच्छे दरबार की। देवी मैया की। लाडले भवन की। हाँ, हाथ खोलकर बैठिए, क्योंकि हाथ बांधकर वो बैठता है जिसके घर के अंदर 2 सिलेंडर हो गैस के और दोनों खाली। ऊपर से मेहमान आ जाओ, वो भी रात को 10 बजे, और हरियाणा वाले हो जाने बजे। सच्चे दरबार की। और ये भी कहते हैं, सारी पत्नी सर दबाने लगी। राजा ने कहा, रानी मेरे पैर भी दबाओ। जैसे ही पैरों को इशारा किया, रानी का ध्यान कन की उंगली पर गया। कहने लगी, राजन आपकी उंगली में क्या हो गया? राजा ने कहा, शिकार के वक्त कन की उंगली में तलवार लगी, रानी मेरे पैर दबाओ। रानी पैर दबाने लगी। उधर भीलों की बस्ती में माँ का कीर्तन शुरू हो गया। जैसे ही ढोलक झांझ मिजुरू की आवाज रानी तारा के कानों में पहुंची, रानी तारा ने तुरंत माँ को याद किया। माँ से फरियाद की, माँ अपनी को लीला दिखा जिससे राजा सो जाए और मैं तुम्हारे कीर्तन में आ जाऊं। सच्चे दरबार की। माँ ने अपनी लीला दिखाई। एक हवा का झोंका राजा की आंखों पर से गुजर गया। इतने दर्द के बावजूद राजा को नींद आ गई। बोले सच्चे दरबार की। रानी अपने स्थान से उठी, दरवाजे पर जाकर देखा पहरेदार, दूसरे पर देखा चौकीदार, चारों तरफ सख्त पहरा। क्योंकि राजा ने पहली रात बोल दिया था कि आज की रात रानी महलों से निकलकर भीलों की बस्ती में जाएगी, जाने मत देना, सख्त पहरा। रानी के ध्यान आया गुप्त द्वार। उसी गुप्त द्वार से तोड़ी जा रही है जय माता दी, जय माता दी कहते भीलों की बस्ती की ओर तोड़ी जा रही है, भीलों की बस्ती की ओर। रास्ते में 2 चोर देखते हैं, अरे न जाने कौन नारी आ रही है, सोना चांदी हीरे जवाहरात कीमती वस्त्र पहने हुए। अगर आज इसको रानी तारा को लूटने का, पकड़ने का प्रयास किया, मगर रानी तारा उनके हाथ नहीं आई। जय माता दी कहते हुए भीलों की बस्ती की ओर निकल गई। जल्दबाजी में एक रेशमी रुमाल, पैर की पायल वहीं पर गिर जाती है। चोर पायल को ढी नहीं है। चौकीदार से पूछते हैं, पहरेदारों से पूछते हैं, वे मना कर देते, नहीं राजन, पूरी रात सख्त पहरा रहा, हमने किसी को भी जाने नहीं दिया। राजा ने सोचा जब पूरी रात सख्त पहरा रहा और रानी गई तो गई कैसे? राजा के ध्यान आया गुप्त द्वार से गई होगी, क्योंकि पहले महलों में गुप्त द्वार हुआ करते थे। द्वार से निकल लिए, जा रहे हैं भीलों की बस्ती की ओर। रास्ते में दोनों चोर देखते हैं कोई आ रहा है। दोनों चोर राजा से कहते हैं, तुम कौन हो? राजा ने कहा, तुम बताओ पहले तुम कौन हो? चोर कहने लगे, हम तो चोर हैं। राजा ने कहा, हम भी चोर हैं। राजा ने कहा, तुम्हारी चोरी लगी कि चोरी क्या? एक नारी जय माता दी कहती भीलों की बस्ती की ओर दौड़ी जा रही थी, हमने लूटने का, पकड़ने का प्रयास किया, मगर हमारे हाथ नहीं आई। जल्दबाजी में रुमाल पायल यहाँ पर गिर के उठाते अंधे हो जाते हैं, छोड़ते हैं, दिखने लगता है। राजा ने देखा पायल तो रानी की है। राजा ने अपनी जेब से कुछ असरफियां निकाली, चोरों से कहा, ये असरफियां ले लो, ये पायल मुझे दे दो। किधर गई है वो नारी? चोरों ने कहा, भीलों की बस्ती की ओर गई है। राजा उसी दिशा में चल देते हैं जिधर से ढोलक झांझ मुजुरू की आवाज आ रही थी। जाकर देखते हैं लकड़ी का दरवाजा है, दरवाजा बंद है, दरवाजे के बीच झरोके हैं। राजा झांक कर देखते हैं, सभी भक्त बैठे हैं, सबसे आगे रानी तारा बैठी है। रानी तारा रुको से कहने की, रुको, जल्दी से मेरी माँ की आरती उतार, मेरी माँ को भोग लगा। महलों में राजा सो रहा है, कहीं राजा जाग ना जाए। वो नहीं जानती, राजा सब कुछ बाहर खड़ा हुआ देख रहा है। भोग का नाम सुनते ही रुको कहने की, भोग? किस चीज का भोग?
रानी जी आपने मुझे भोग के बारे में नहीं कहा। रानी तारा कहने लगी रुको, जब माँ को बुलाते हैं माँ को भोग लगाते हैं, किस चीज का भोग लगाना है रानी जी? रानी तारा कहने लगी जो भी तेरे घर के अंदर है, जो भी तुझे पसंद है जल्दी से लेकर आ। रुक्को भीलों की बस्ती में रहती थी, मछली पकड़ते थे, बेचते थे, यही कर्म था रुक्को का, अशुद्ध कर्म था। घर के अंदर जाकर देखा काले रंग का बकरा बना हुआ है। भक्तों ने छीने उठाए, बकरे के टुकड़े टुकड़े किए, प्रांत में से जाकर महारानी के चरणों में लाकर रख दिया। बोली सच्चे दरबार की। पहले काली की चौकी हुआ करती थी, 15 दरवाजों को प्रसाद बांटा। भक्त लोग कहने लगे प्रसाद हम नहीं खाएंगे। क्यों नहीं खाओगे भक्तों? रानी तारा ने झोली में प्रसाद लिया मगर उसको खाया नहीं। रानी तारा कहने लगी भक्तों ये जो प्रसाद मैंने अपनी झोली में लिया है अपने राज्य के लिए लिया है, मुझे दोबारा मिलेगा मैं तब खाऊंगी। रानी तारा ने दोबारा प्रसाद लिया और रानी तारा ने प्रसाद को झूठा किया। राजा बाहर से देख रहे हैं, तुरंत राजा ने दरवाजा खोलकर चिल्लाकर कहा कि ठहर जा तारा, ठहर जा। राजा को देखकर रानी हैरान लगी, राजन आप और यहाँ? राजा ने कहा दिखा तेरी झोली में क्या है। रानी कहने की राजन मेरी झोली में मेरी माँ का प्रसाद। झूठ बोलती है तारा, तेरी झोली में मांस का प्रसाद है, मैंने अपनी आंखों से देखा है। बताइए दोनों में से सच कौन बोल रहा है? दोनों में से सच कौन बोल रहा है? राजा ने कहा झोली खोलकर दिखा। नहीं राजन ये झोली महलों में खुलेगी। राजा को क्रोध आ गया, राजा ने पल्लू पर झपट्टा मारा, पल्लू फट गया, प्रसाद जमीन पर बिखर गया। माँ ने अपनी लीला दिखाई, मांस का प्रसाद पंचमेवे में बदल गया, छुआरे, मखाने, गोला, बादाम, किशमिश। राजा देखकर हैरान रह गए, कहने लगे मैंने अपनी आंखों से देखा मांस का प्रसाद, ये पंचमेवे में कैसे बदल गया? या तो तू जादू करनी है या फिर तेरी माँ जादू करनी है। रानी कहने लगी राजन यही तो मेरी माँ का पंथ है। राजा ने कहा मुझे भी दिखा अपनी माँ का पंथ। रानी कहने लगी राजन अगर मेरी माँ का पंथ देखना है तो चलो महलों में चलो, महलों में जाकर माँ का दरबार सजाओ, माँ की जोत जगाओ, तुम्हें मेरी माँ का पंथ मिल जाएगा। बोले सच्चे दरबार की, अच्छे दरबार की। सभी का ध्यान प्रसाद की ओर है। ये महलों में आकर माँ का दरबार सजाया, माँ की जोत जगाई। जोत जगाने के बाद राजा ने कहा रानी अब क्या करना है? रानी कहने लगी राजन अब मेरी माँ को भोग लगेगा। राजा ने कहा किस चीज का भोग लगेगा? रानी कहने नहीं राजन तुम्हें तो मेरी माँ का पंथ देखना है, आज मेरी माँ को एक बलि कर। राजा ने कहा किस चीज की बलि करनी है? रानी कहने लगी जो भी तुम्हें अपनी जान से भी ज्यादा प्यारी चीज है उसी की बलि कर। राजा को अपनी जान से भी ज्यादा प्यारी चीज क्या थी? नीले रंग का घोड़ा, जिस घोड़े ने उसको बड़े बड़े युद्ध जिताए। घुड़साल से घोड़े को बुलवाया, उसके टुकड़े टुकड़े किए, महारानी के चरणों में लाकर रख दिया। बोल सच्चे दरबार की। रानी कह लगी राजन ये तुमने क्या किया? एक बेजुबान जानवर को मार डाला राजा, इसका पाप तुम्हें अवश्य लगेगा, अच्छा नहीं किया तुमने। राजा ने कहा रानी ये घोड़ा मुझे अपनी जान से भी ज्यादा प्यारा था, मैंने इसकी बलि की है। रानी कह लगी राजन तुम्हें अपनी जान से भी ज्यादा प्यारी चीज एक और है, तुम्हारा बेटा रोहतास, जिसे तुम प्यार से सुंदर भी कहते हो। रोहतास का नाम सुनते ही राजा चिल्ला उठ के रानी तू मां नहीं तू डायन है। अरे डायन भी एक घर छोड़ देती है मगर तू अपने इकलौते बेटे को मारने पर तुली है। रानी कहने की राजन आज रोहतास मेरा बेटा नहीं वो तुम्हारा बेटा है, बुला अपने बेटे को। राजा और रानी की बातें सुनकर बेटा भी दौड़ा चला आता है। बेटे को देखकर राजा कहते हैं मेरे बेटे मेरे रोहतास ये देख रानी क्या कह रही है। बेटे ने कहा ठीक ही तो कह रही है पिताजी, आज्ञाकारी पुत्र था। हाथ जोड़कर खड़ा हो गया और कहने लगा सामने खड़ा हूं हाजिर, प्रेम से विसार दो, उन हाथों से मार दो जिन हाथों से पाला पिताजी, उन हाथों से मार दो। सामने खड़ा हूं हाजिर, जिस माता ने रखा मुझको 9 महीने पेट में, उस माता से कह दो दे दे भगवती की भेंट में। थोड़ा सा यूनिट तो पिताजी, थोड़ा सा देख लो रे दुनिया वालों, राजा ने कमाल किया, बांध गया आंखों पे पट्टी, बेटे को हलाल किया। कहे बुधवीर मेरी, कहे बुधवीर मेरी, आंखों में उजाड़ दो
जिन हाथों से पाला पिताजी उन हाथों से मार दो, जिन हाथों से पाला पिताजी उन हाथों से मार दो। बेटे के टुकड़े टुकड़े किए, कढ़ाई में चढ़ा डाला, जलाई आग तो प्रसाद बना डाला। बेटे के मांस का हलवा बन गया, घोड़े के मांस के चने बन गए। राजा ने कहा ले तारा, मना ले अपनी माँ को, रिझा ले अपनी माँ को। रानी कहने लगी राजन इन टुकड़ों को उठाओ, एक कढ़ाई में चढ़ाओ, इनका प्रसाद बना कर लाओ। राजा ने बेटे के मांस के टुकड़े, घोड़े के मांस के टुकड़े कढ़ाई में चढ़ाए, उनका प्रसाद बनाया। रानी कहने लगी राजन अब इस प्रसाद को 5 थालों में सजा कर। राजा प्रसाद लेने के लिए भंडारे घर में गए। भंडारे घर में जाकर जैसे कढ़ाई के ऊपर से कपड़ा हटाया और प्रसाद को मेलने लगे, एक परछाई राजा की आंखों के सामने आई, जैसे रोहतास की कन की उंगली हो जिसमें वो हीरे की अंगूठी पहनता था। राजा देखते ही दाढ़ मारकर रो पड़े, हाय मेरे बेटे, मेरे रोहतास, मैंने तुझे अपने हाथों से मारा है। उधर रानी इंतजार कर रही है। राजा भंडारे घर में गए थे प्रसाद लेने के लिए, अभी तक नहीं आए। इंतजार देखकर रानी भंडारे घर में जाती है, जाकर देखती है राजा रो रहे हैं। राजा को रोता देखकर रानी कहती है राजन रोना नहीं, यदि तुम्हारी आंख का एक भी आंसू इस प्रसाद के अंदर गिर गया तो ये प्रसाद झूठा हो जाएगा और झूठा प्रसाद मेरी माँ को नहीं लेगा। राजन राजा रानी से कहने लगे रानी अगर आज मेरा बेटा मेरा घोड़ा जिंदा ना हुआ तो मैं तुझे भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा। रानी कहने लगी राजन तुम तो मेरी माँ का पंथ देखना चाहते थे, मेरी माँ का पंथ ऐसे नहीं मिलेगा, खंडे वाली धार है राजा, जैसा मैं कहती हूँ वैसा करो, इस प्रसाद को 5 थालों में सजाओ, पहला थाल उठाओ और मेरी माँ जोता वाली के चरणों में लाकर रख दो। राजा ने प्रसाद को 5 थालों में सजाया, पहला थाल उठाया, माँ के चरणों में जा रहे हैं, भरे गले से कह रहे हैं मैं अपने दिल के टुकड़े का जनाजा लेके आया, कहीं बासी ना हो जाए, कहीं बासी ना हो जाए, कहीं बासी ना हो जाए, मैं ताजा लेके आया हूँ मैं अपने। अपनी माँ को राजा ने पहला थाल माँ जोता वाली के चरणों में लाकर रख दिया। बोले सच्चे दरबार की रानी कहने लगी राजन अब दूसरा थाल उठाओ। राजा ने दूसरा थाल उठाया। रानी कहने लगी राजन ये दूसरा थाल तुम्हारे नीले रंग के घोड़े के लिए, घुड़साल के अंदर जाओ और अपने नीले रंग के घोड़े को खिला कर। राजा दूसरा थाल लेकर घुड़साल के अंदर पहुंचे, नीले रंग का घोड़ा राजा को देखकर हिन हिना कर खड़ा हो गया। बोले सच्चे दरबार की राजा ने सोचा कि मैं घोड़े के वियोग में, बेटे के वियोग में मर ना जाऊं, इसलिए इसी रंग का घोड़ा लाकर यहाँ पर बांध दिया। रानी के पास पहुंचे। रानी कहने लगी राजन अब तीसरा थाल उठाओ। राजा ने तीसरा थाल उठाया। रानी कहने लगी राजन ये तीसरा थाल तुम्हारे बेटे रोहतास के लिए, बुला अपने बेटे। रोहतास का नाम सुनते ही थाल हाथ से छूटते रह गया। राजा चिल्लाओ ठिकिरान कहां से आएगा मेरा बेटा, मैंने अपने बेटे को अपने हाथों से मारा। रानी कहने लगी राजन जैसा मैं कहती हूँ वैसा करो, ये तीसरा थाल तुम्हारे बेटे रोहतास के लिए, बुला अपने बेटे। राजा तीसरा थाल हाथों में ले रहे हैं, भरे गले से अपने बेटे को आवाज लगा रहे हैं अरे आजा हो मेरे लाडले मुझे तेरा इंतजार, आजा हो मेरे लाडले मुझे तेरा इंतजार, कब से खड़ा हूँ राह में तेरा खाना है तैयार, आजा हो मेरे लाडले। राजा की आवाज सुनकर बेटा दौड़ा दौड़ा चला है। बोले सच्चे दरबार की जय। बेटे को देखकर राजा हैरान रह जाते हैं, परेशान हो जाते, मेरे बेटे मेरे रोहतास मैंने तो तुझे अपने हाथों से मारा था, तो जिंदा कैसे हो गया? बेटे ने कहा पिताजी आपने मुझे मारा कब? जब आपने आंखों पर पट्टी बांधी और तलवार चला दी, ये माँ कंजक रूप में आई, छोटी कन्या के रूप में आई और मुझे अपनी गोदी में उठाकर ले गई पिताजी। और पिताजी मैं तो केसर की बगिया में झूला झूल रहा था। राजा ने कहा बेटे तू यहाँ तक कैसे आया? बेटे ने कहा पिताजी जब आप रो रहे थे, माँ ने कहा बेटे तुम्हारे पिताजी रो रहे हैं, चलो मैं तुम उनके पास लेकर चलती हूँ। माँ ने मेरी उंगली पकड़ रखी थी और मुझे लेकर यहाँ पर आ रही थी। माँ का एक पैर दरवाजे के अंदर था,
दूसरा पैर दरवाजे के बाहर आपने आवाज लगा दी, आजा हो मेरे लाडले, मुझे तेरा इंतजार। माँ ने मेरी उंगली छोड़ दी पिताजी। राजा ने कहा बेटे माँ अंदर क्यों नहीं आई? बेटे ने कहा पिताजी मैंने माँ से कहा माँ अंदर चलो, घर के अंदर चलो, महलों के अंदर चलो। माँ ने कहा नहीं बेटे, तुम्हारे पिताजी ने तुम्हें बुलाया है, मुझे नहीं बुलाया, और बिन बुलाए मैं किसी के यहाँ नहीं जाती। राजा रानी से कहने लगे रानी माँ दरवाजे तक आई और वापस चली गई, एक बार माँ का दर्शन करा दे, माँ का दीदार करा दे, चाहे प्राण मंदिर उड़ जाए। रानी कहने लगी राजन अब भी तुम्हारे अंदर अहंकार है, अहंकार को त्याग दो, सच्चे मन से मेरी माँ को याद करो, तुम्हें मेरी माँ दर्शन देने के लिए जरूर आएगी। बोले सच्चे दरबार की। राजा ने माँ से प्रार्थना की, माँ मुझसे गलती हो गई, मुझसे भूल हो गई, एक बार दर्शन दे दो माँ। राजा माँ कंजक रूप में, छोटी कन्या के रूप में आकर अपने दरबार में विराजमान होगी। बोले सच्चे दरबार की। माँ ने आते ही राजा को आवाज लगी, होश में आ राजा, होश में आ राजा। राजा ने सर उठाकर देखा, सामने माँ है, माँ को नमन किया, माँ को शीश झुकाया। माँ ने कहा राजा ये जो तुम्हारी रानी है जिसका नाम तारा है, मेरी सच्ची और अच्छी पुजारन है, और जो भीलों की बस्ती में रहती है जिसका नाम रुक्मण है, प्यार से जिसे रुक्को कहते हैं, वो कोई और नहीं तारा की छोटी बहन है। ये दोनों सही बहनें शाप के कारण कई जन्मों से भटकती आ रही है। आज इन दोनों बहनों का मिलन हुआ है। राजा वरदान देती हूँ जब तक धरती और आकाश रहेगा मेरी दासी तारा और रुक्मण का नाम रहेगा। कलयुग में भक्त लोग मेरे नाम का जागरण करेंगे, उस जागरण के अंदर जो भक्त मुझे सच्चे मन से नारियल की भेंट चढ़ाएगा उसकी सबकी मनोकामना मैं पूरी करूंगी। बोल सच्चे दरबार की।